आज जिस बीमारी की मैं बात आपसे करने वाला हूं वो है वायरल फीवर। वायरल फीवर हम लोग सभी सुनते रहते हैं। जब हमें कोई पेशेंट बीमार दिखाई देता है और उसको सर्दी जुकाम हो रहा होता है, हम उससे पूछते हैं क्या हुआ, तो वो हमसे कहता है यार वायरल फीवर हो गया। तो ये वायरल फीवर आखिर है क्या? वायरस से होने वाला एक इन्फेक्शन है जिसमें हमें बहुत सारे सिम्टम्स देखने को मिलते हैं। जिसके जो खास सिम्टम्स होते हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। इसके मुख्य सिम्टम्स में है नाक से पानी आना, रनिंग नोज, आंखों से पानी आना, सिर में हैवीनेस होना, सिर दर्द होना, हाथ पैरों में जकड़न होना, हड्डियों में दर्द होना और बुखार आना। कभी कभी ये बुखार कम होता है और कभी कभी ये बुखार 102-103 डिग्री तक पहुंच जाता है। और जब कभी ऐसा होता है तो दोस्तों एक कंडीशन डेवलप होती है जिसमें पेशेंट को लेथार्जी आने लगती है, उसका शरीर जो है वो डल होने लगता है। तो इस कंडीशंस में ऐसी कौन सी दवाइयां हैं वायरल फीवर की जिनका हम यूज कर सकते हैं? कई बार ऐसा होता है दोस्तों कि पेशेंट्स में मल्टीपल सिम्टम्स होते हैं, उसका सिर भी दुख रहा है, उसके हाथ पैर भी दुख रहे हैं, तो क्या हम किसी एक मेडिसिन के थ्रू सरवाइव कर सकते हैं? मेरे अनुभव में दोस्तों मैंने ये देखा है कि हमें उस समय मल्टीपल मेडिसिन का यूज करना चाहिए। 2 या 2 से अधिक मेडिसिन के कॉम्बिनेशन को हम यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं आपको एक बहुत अच्छा फॉर्मूला बताता हूँ वायरल फीवर से लड़ने के लिए। वायरल फीवर में हम कौन सी मेडिसिन यूज कर सकते हैं? तो दोस्तों आप एक 2 ड्राम की डिब्बी लें, उस 2 ड्राम की डिब्बी में 30 नंबर ग्लोब्यूल्स उसको 2/3 भर लें और उसमें एलियम सीपा के लगभग 6 बूंद 30 पोटेंसी के और यूफ्रेशिया के 6 बूंद 30 पोटेंसी के उस 2 ड्राम की डिब्बी में 30 नंबर ग्लोब्यूल्स में मिला लें और उसको अच्छे से सक्शन कर लें। उसके बाद एक डिब्बी में वही 2 ड्राम की डिब्बी लें, उसमें 30 नंबर के ग्लोब्यूल्स लें और उसमें मर्क सॉल 30 पोटेंसी अकेली हम उसमें ले लें और उसको अच्छे से 2/3 भरने के बाद उसको अच्छे से 6 बूंद मर्कसोल 30 की डाल लें और उसको अच्छे से बहुत ज्यादा सक्कस कर लें। तो ये हमारा एक फॉर्मूला तैयार होता है दोस्तों इस कॉम्बिनेशन में से 6 ग्लोब्यूल्स दिन में 4 बार सुबह, दोपहर, शाम और रात आप 5-5 मिनट के गैप से, यानी कि दोनों डिब्बियों के बीच में 5 मिनट का अंतर रखकर आप पेशेंट्स को दें। इससे उनके वायरल फीवर के सारे सिम्टम्स 2 से 3 दिन में ही कम होने लगेंगे और 4-5 दिन में वो पूरी तरह से क्योर हो जाएंगे। आप इसको फॉर्मूले को बहुत अच्छे से बेफिक्र होकर यूज कर सकते हैं और वायरल फीवर के पेशेंट्स में आप इसको दे सकते हैं और आप देखेंगे कि हमारा ये जो सक्सेस रेट है ये 95 to 100% हो जाता है। तो दोस्तों वायरल फीवर के इस केस में आगे की दवाइयों की चर्चा हम लोग करेंगे अगले एपिसोड में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।